मारुति सुजुकी स्विफ्ट डीज़ल। इसमें कस्टमर जी का कंप्लेन है कि स्टार्ट नहीं हो रही है। सबसे पहले मैं इग्निशन ऑफ करता हूँ, फिर इग्निशन ऑन करता हूँ। देख सकते हैं आप लोग, सारी लाइटें आ रही हैं। चेक इंजन लाइट, इग्निशन की लाइट आगे चली गई, इमोबिलाइज़र की। अभी मैं क्रैंक करता हूँ। क्रैंक करते समय देखिए आरपीएम ऊपर जा रहा है और कार स्टार्ट नहीं हो रही है। फ्यूल भी है इसमें, इतना है कि कार स्टार्ट हो सकती है हमारी। देखिए आप लोग, ये देखिए बढ़ रहा है कांटा। सारी लाइटें आ रही है लेकिन कार स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग इंजन कंपार्टमेंट की तरफ चलेंगे। तो बाहर की तरफ हम ध्यान देंगे तो ये हमारा इंजन कंपार्टमेंट है। देख सकते हैं कितना गंदा है, पर बैटरी पावरफुल है, क्रैंक बराबर हो रहा है। और यहाँ ध्यान देंगे तो ये मेन रिले है, ये वाली मेन रिले है। ये इसमें मुझे दिख रहा है इसके अंदर चींटियाँ है। ये मैं दिखा सकता हूँ, देख सकते हैं आप लोग, इसमें मूंगी आई है, चींटी ये रिले के अंदर। इसकी वजह से कार स्टार्ट नहीं हो रही है। तो मैं ये रिले को निकालता हूँ। ये रिले मैंने निकाला और देखेंगे तो इसके अंदर देखिए कितनी चींटियाँ हैं। ये देखिए पूरा रिले के अंदर चींटी गई है। तो मैं ये रिले को क्लीन करता हूँ। ये देखिए कितनी चींटी है इसके अंदर। रिले मैंने ओपन कर दिया है। अब मैं इसको WD-40 से क्लीन कर लेता हूँ, ये WD-40 से। फिर मैं सेल्फ लगा के देखता हूँ कार हमारी स्टार्ट होती है कि नहीं। मैंने स्प्रे से क्लीन कर लिया। अब मैं इसको फिटिंग करके देखता हूँ कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। देख सकते हो मैंने WD-40 से अच्छे तरीके से पूरा क्लीन करके ले लिया है। अब मैं क्रैंकिंग करके देखता हूँ कार स्टार्ट होती है क्या। तो इग्निशन मैंने ऑन किया, ऑफ़ किया, ऑन किया, सभी लाइट्स आ रहे हैं। अब मैं क्रैंकिंग करता हूँ, कार हो गई हमारी स्टार्ट। मैं एक्सीलरेट करता हूँ, आरपीएम आप लोग देख सकते हो। फ्रेंड्स, बगैर स्कैनर के कार को कैसे डायग्नोस करें। सबसे पहले फ्यूज और रिले चेक करें। क्लस्टर मीटर को ध्यान से देखें, क्योंकि क्लस्टर मीटर ही हमें शो करता है क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।